अपने यूथ को बताएगा कौन कि भाई इकोनॉमिक स्पेस है, जो पैसा आप 15-20 हजार के लिए बाहर जा रहे हो यहाँ कमा सकते हो। जी हम कर रहे हैं, इसीलिए आज मैं आपके आगे कह रहा हूँ, वरना मैं भी ये कहूँ कि मेरा पेट भर रहा है, मुझे दूसरे से क्या मतलब। मुझे मेरा भी बहुत अच्छे से तरीके से जीवन चल रहा था। मैंने कहा था ना कि प्रवचन भी कर सकते थे, एक व्यासपीठ पे बैठ के दुनिया को समझाएं कि सब कुछ बेकार है, नश्वर है। लेकिन अरे भाई, जिस अंतिम आदमी को रोटी चाहिए, जिसे रोजगार चाहिए, जिस आदमी को शिक्षा चाहिए, जिसके माँ ने अपने गाय का दूध बेच बेच के अपने बच्चे की फीसें दी हैं देहरादून में, उसकी चिंता कौन करेगा।